बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरीज़ को अगर खुश्क दौरे वाली खांसी हो और खांसी के साथ दम रुकता हो, दम घुटता हो उसका, यहाँ तक कि बाज़ वक्त मरीज़ को फ़िल हकीकत दम घुटकर मर जाने का खौफ होता हो, अंदेशा होता हो, डर लगा रहता हो, तो ऐसे मरीज़ों के लिए होम्योपैथिक की दवा जस्टेशिया इस्तेमाल करनी चाहिए। ये रूबसियत हो जाती हैं।